नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका सूरज हेल्थ टिप्स पर। तो दोस्तों, मेरी आज की इस वीडियो में मैं आपको सूखी खांसी से आप किस तरह से राहत पा सकते हैं और वो भी 2 से 3 दिनों के अंदर। तो मैं कुछ ऐसे घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ जिससे कि आपको असर दिखेगा। तो दोस्तों, सर्दी जुकाम का होना आम बात है, लेकिन इस बदलते मौसम में सूखी खांसी आपके लिए परेशानी का सबब बन सकती है, और खासकर जब कोरोना महामारी का खतरा हर तरफ हो। ऐसे में सूखी खांसी से डर लगने लगता है और कहीं ये कोरोना का शुरुआती चरण तो नहीं, ये हमारे दिमाग में आता रहता है। तो इसीलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको सूखी खांसी को ठीक करने के लिए ऐसे कारगर घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ जिससे कि आपको बहुत ही फर्क लगेगा। इसीलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। खांसी को ठीक करने के लिए इस नुस्खे के लिए आपको चाहिए बस शहद, अदरक और मुलेठी। ये सभी चीजें हर रसोई में बड़ी आसानी से मिल ही जाती है, और यदि ना हो तो आप इसे खरीद कर लेके आए। इन सभी चीजों में हीलिंग प्रॉपर्टीज मौजूद होने से ये आपकी खांसी ठीक करने के साथ इम्यूनिटी बूस्ट करने में भी आपकी खांसी को ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको 1 चम्मच शहद में जरा सा अदरक का रस मिलाकर पीना है, और इसके बाद अपने मुंह में मुलेठी की छोटी सी डंडी रख लें। और ऐसा करने से आपका गला सूखेगा नहीं, और मुलेठी सूखे गले और खराश से राहत दिलाने का काम करेगी। इसके अलावा 2 चम्मच शहद को आधे गिलास गुनगुने पानी में मिलाकर पिए, और रोजाना इस नुस्खे को अपनाने से सूखी खांसी में आपको बहुत ही आराम मिलेगा। अदरक की एक गांठ को कूटकर उसमें 1 चुटकी नमक मिला लें और दाढ़ के नीचे इसे दबा लें। उसका रस धीरे धीरे मुंह के अंदर आप जाने दें और 5 मिनट तक उसे मुंह में रखें और फिर कुल्ला कर ले। मुलेठी की चाय पीने से भी सूखी खांसी में आराम मिलता है। इसे बनाने के लिए आप 2 बड़ी चम्मच मुलेठी की सूखी जड़ को एक मग में रखें और इस मग में उबलता हुआ पानी डालें और फिर 10 से 15 मिनट तक भाप लगने दें। ऐसा दिन में आप 2 बार करें और मुलेठी की चाय पिए, तो इससे आपको सूखी खांसी में भी आराम मिलेगा। तो दोस्तों, मेरा आज का ये वीडियो यहाँ तक ही। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट के द्वारा जरूर बताएं, और साथ ही प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही बेल आइकन का बटन भी प्रेस करें ताकि आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन की जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचे। वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करें। धन्यवाद।